शरीर को अगर तंदुरुस्त रखना है तो एक तो उसके अंदर होना चाहिए अर्जुन का छाल के अंदर डाल दो आप दालचीनी, अदरक का टुकड़ा डालो, फिर उसके अंदर वो डालना है आपने काली मिर्च और उसको फिर एक हरी इलायची डाल दो, अच्छा। ग्रीन इलायची, एक लौंग डाल दो, उसको पकाओ। जैसे एक गिलास पानी भर के डाल दो, उसको आधा रह जाए। अच्छा। जो काढ़ा है ये आपकी ब्लड सर्कुलेशन ठीक करता है, बीपी को कंट्रोल करता है, ब्रेन को रिलैक्स करता है, नींद अच्छी आएगी, शरीर की थकावट नहीं रहेगी। इसके फायदे